अरे देख, ढीला छोड़ दो, फिर सांस लो, छोड़ो ढीला, फिर सांस लो, छोड़ो ढीला, फिर सांस लो, छोड़ो ढीला, फिर सांस लो, छोड़ो ढीला। सांस लो, छोड़ो, फिर सांस लो, छोड़ो। भाई पेट पकड़ तुम्हें आ गया ओके सके मेरी तरफ आओ। सांस लो, छोड़ो, छोड़ो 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 छोड़ो। पकड़ो ये, और आगे आओ किसी की। सांस लो गहरी, छोड़ो, रिलैक्स, छोड़ दो ढीला, ढीला ढीला। पेट तो बहुत सॉफ्ट हो गया है ना, बिल्कुल ऐसा। इधर इधर मतलब ऐसे जैसे इधर पूरा एक भाग अलग है और ये भाग अलग हो जाता है, मतलब खाली होता है ना उसमें, ऐसा हो जाता है। सांस लो, छोड़ो, रिलैक्स, छोड़ो, ठीक है। हाँ अभी एकदम सॉफ्ट हो गया। हो गया ना। चलो।